ये जो देख रहे हो ये 60 साल पुरानी स्पोर्ट्स कार है। इसका नाम है एमजी की मैजिक। ये एक समय बहुत फेमस कार हुआ करती थी। इसे चलाने का लोगों में बहुत तगड़ा क्रेज था कि भाई यही चलानी है। 2 सीटर हुआ करती थी, तो एक इंसान इधर बैठता था, एक इंसान इधर बैठता था और इसे आप एडजस्ट कर सकते थे सीट को। ये देखो स्टीयरिंग इस साइड दिया गया है। इंडिया में जो होती है गाड़ी उनमें स्टीयरिंग उस साइड होता है, लेकिन इस समय इसमें यहाँ पर स्टीयरिंग दिया गया क्योंकि ये इम्पोर्ट की गई है। और 4 गियर इसमें आपको मिलता था। और ये म्यूजिक सिस्टम देखो भाई, वो कमाल का ही सिस्टम है। और यहाँ पर सामान रखने के लिए आपको जगह मिलती थी। ये इसका एग्जॉस्ट देख लो भाई, मतलब ये जो कार है ना भाई, ओहो मज़ा आ गया इसको देखकर कि अपने आप में एकदम ज़बरदस्त स्पोर्ट्स कार है। पुराने ज़माने की, 60 साल पुराने। 1961 में इसका भाई प्रोडक्शन शुरू हुआ था। आज 2024 है।